Hey everyone, welcome back to Radia Classes. Today we are going to discuss a very important topic for chemistry as well as physics, significant figures. Now what is significant figure? This significant figures, the number of significant figures we have to find which is used to round off a certain measurement. Jo measurement ko round off karne ke kaam aati hai. To ab significance ho figure hoti kya hai? These are the those digits in the measurement which are reliable plus one digit which is uncertain. Reliable means jiske upar humko trust hai and uncertain means which जिसके ऊपर हमारे को ट्रस्ट नहीं है। अब ये ट्रस्ट की बात कैसे आती है? One digit we need to round off, जिसको हमें round off करना होता है। The digit which is required to be round off is an uncertain digit. Otherwise, बाकी सारी digits हमारे पास कौन सी होंगी? Reliable. All the reliable digits are significant and that one uncertain digit is also a significant figure. वो भी हमारे पास क्या होगी? एक significant figure होगी। For example, 143.2 This 143 are reliable because ये कभी change नहीं होंगी, जो round off होगी वो क्या होगी हमारे पास 2 and this 2 is uncertain, ये हमारे पास क्या होगी uncertain, तो हमारे पास इसकी total significant figures कितनी हो जाएंगी 4, total significant figure कितनी होंगी हमारे पास इसकी 4, तो it means भी हमारे पास एक तीन काफी सारी reliable digit होती है और एक uncertain digit होती है इस significant figure में, तो अब इसके कुछ rules हैं find करने के, वो rules आज हम discuss करेंगे और हर rule का आपको एक question करा के दिखाएंगे, so that you will not find any difficulty in the finding of significant digit, और उसके बाद कुछ एक tricks बनाई है हमने, इस tricks के हिसाब से सब कुछ हो जाएगा, आपको ये rule याद करने की जरूरत नहीं है, कभी exam में नहीं आएंगे, we have to find only the significant figures. We'll move to the first rule. All non-zero digits are significant. अगर आपको non-zero number मिलता है, वो significant रहेगा. इसके दो example, 431.4 and 327.6. There are 1, 2, 3, 4, 4 significant figures. 1, 2, 3, 4, 4 significant figures. Non-zero number are significant. Second, the zeros between the two non-zero digits, अगर वो bounded है, दो number के बीच में आ रही है, दो non-zero number के बीच में आ रही है, तो वो significant रहेगी. देखिए, दो non-zero number के बीच में zeros आ रही है, इनके बीच में zeros आ रही है, these are significant. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Both contain 5 significant figures. दोनों के अंदर कितनी है हमारे पास? 5 significant figures. Now, and then next, this is done first and second. All zeros to the right of non-zero digit but left of understood decimal is not significant. अगर आपका decimal नहीं लगा हुआ, तो ये numbers जो होंगे, जो zeros होंगी, वो significant नहीं होंगी. 1, 2, 3, 1, 2, 3. तो दोनों के अंदर कितनी हमारे पास? 3. अगर आपका decimal नहीं लगा हुआ. Understood decimal है, इस point को याद रखना, decimal लगा होना चाहिए, अगर understood decimal है, तो वो significant नहीं होगी. Now, इसके लिए एक exception है, क्या? But if they come from a measurement, measurement means उसके आगे unit लगी हुई है, then the digits will become, then the zeros will become significant. 437500 meter, meter means measurement से आई है, centimeter means measurement से आई है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, इसमें कितनी होंगी हमारे पास? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. इसमें कितनी होंगी हमारे पास? 7 significant figures होंगी. ठीक, अब next. इसके बाद आता है हमारे पास all zeros to the right of non-zero but to the left of decimal. If there is a decimal point, अगर जैसे decimal नहीं था तो significant zeros नहीं थी. अगर decimal point आ गया, then it will become a significant digit. 4732003720000. अगर आपके पास decimal point लगा हुआ है, तो ये zeros क्या बन जाएंगी? Significant. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 significant figure. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 significant figures हो जाएंगी हमारे पास. ठीक, next point, this is done and this is also done. Now in fifth point, all zeros to the right of decimal place are significant. अगर decimal place के right में पड़ी हुई है zeros और सिर्फ zeros पड़ी हुई है, तो हमारे पास क्या होंगी? Significant होंगी. 1, 2, 3, 4, 5. ये कितनी होगी हमारे पास? 5. और इसके अंदर कितनी हमारे पास? 1, 2, 3 और एक 4. ये 4 होगी. In the next case, all zeros to the right of decimal point. अभी भी हमने right की बात करी थी, लेकिन ये उसकी exception. अगर right में पड़ी हुई है, but there is a non-zero digits are not significant. अगर इसके अंदर सिर्फ zeros पड़ी होती, तो ये significant होती है right में. लेकिन right में zeros, अगर digits भी पड़े हुए हैं, तो वो significant नहीं होगी. तो इसके अंदर ये दोनों zeros significant नहीं है. 1, 2, 3. 1, 2, 3. दोनों के अंदर कितने हमारे पास? 3 significant figures हैं. तो ये कुछ एक रूल्स थे सिग्निफिकेंट फिगर्स के, दीज आर क्वाइट डिफिकल्ट, तो इसके लिए हमने क्या करा, एक छोटी सी ट्रिक्स बनाई है, वो ट्रिक्स आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी हमारे पास. तो ये रूल्स होप आपने नोट कर लिए होंगे, एक बार इसको नोट कर लीजिए, जो आपके काम आ जाएंगे, आपको क्रैम नहीं करने है, लर्न नहीं करने, ट्रिक्स से सॉल्व करना है. अब हम देखते हैं हमारे पास क्या होगा. देयर आर टू रूल, फ्यू ट्रिक्स.
देखिए क्या था हमारे पास, कितने डिजिट्स होते हैं हमारे पास, 10, 0 टू 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 टू 9 आर सिग्निफिकेंट, हमेशा सिग्निफिकेंट रहेंगे, इट डिपेंड्स ऑन 0 भी वो सिग्निफिकेंट है कि नहीं है। अब 0 के दो केसेस होंगे, या तो बाउंडेड होगी या अनबाउंडेड, बाउंडेड मींस दो के बीच में आएगी, अनबाउंडेड मींस अलग से आएगी, अगर बाउंडेड हुई तो सिग्निफिकेंट रहेगी, अगर अनबाउंडेड रही, इट डिपेंड्स ऑन द डेसिमल पॉइंट, वेदर देयर इज अ डेसिमल पॉइंट और नॉट, अगर देयर इज नो डेसिमल पॉइंट the digits are not significant, वो significant नहीं होगा, और अगर decimal point है, it depends वो zeros कहाँ पे हैं, left में है या फिर right में है, अगर वो left में होंगी तब तो significant ही रहनी है, लेकिन अगर right में होंगी, right के लिए भी दो condition है हमारे पास, या तो सिर्फ zeros पड़ी होंगी या फिर non-zero digit के साथ पड़ा होगा, अगर सिर्फ zeros पड़ी हुई है तो significant, और अगर अगर non-zero digit पड़ा हुआ है तो not significant। काफ़ी सारा देखते हैं हम यहाँ से, example is 0.01001 फर्स्ट एग्जाम्पल हो गए हमारे पास। नाउ दिस जीरो इज अंडरस्टूड, ये लगाने की जरूरत नहीं होती, सिर्फ डेसिमल को दिखाने के लिए करते हैं 0.00171। अब यहाँ पे जीरो की चेक करते हैं, जीरो हमारे पास है कि नहीं है। अब देखिए दस जीरो को चेक करना, दिस इज नॉट बाउंडेड, अनबाउंडेड में आइए, और डेसिमल पॉइंट भी है यहाँ पे, और अगर डेसिमल पॉइंट है, ये डेसिमल पॉइंट के कहाँ पे है, राइट में है, राइट में होने के बाद नॉन जीरो डिजिट भी आ रहे हैं, और अगर नॉन जीरो डिजिट आ रहे हैं तो हमारे पास क्या होंगी, नॉट सिग्निफिकेंट, ये जीरो सिग्निफिकेंट नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा, 3, 1, 2, 3, बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल हो गया। नाउ सेकेंड 432.00, यह एक एग्जाम्पल और लेते हैं 171.000, ठीक। अब यहां पे बात करते हैं, देयर इज अ डेसिमल पॉइंट, ये तीन तो है ही हमारे पास, 1, 2, 3, जीरोस को चेक करना है आपने, जीरोस के लिए चेक करते हैं, जीरो के लिए दिस इज अनबाउंडेड, अनबाउंडेड के बाद डेसिमल पॉइंट है पर हमारे पास, यस देयर इज अ डेसिमल पॉइंट। अब ये जीरोस कहां पे पड़ी हुई है, राइट में पड़ी हुई है, और अगर राइट में पड़ी हुई है, देयर इज ओनली जीरोस, सिर्फ जीरोस आ रही हैं, दीस आर सिग्निफिकेंट, ये क्या रहेंगे हमारे पास, सिग्निफिकेंट, 1, 2, 3, 4, 5, 6, आंसर इज 6, ठीक। थर्ड 141004, these are bounded, अगर bounded है तो क्या रहेंगी, significant, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये हमारे पास कितनी होगी इसकी, 6, fourth, अगर हम fourth की बात करें, हमारे पास example है, हमारे पास 0 point, या there is a point, 141004, अगेन अ बाउंडेड, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये हमारे पास क्या होगी, 6 होगी। दीज आर दी फ्यू रूल्स जो हमने एक ट्रिक बना रखी है, इसके हिसाब से आप सॉल्व कीजिए, आपको रूल्स याद करने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल सा मेथड हो गया, किसको सिग्निफिकेंट डिजिट्स को फाइंड करने की ट्रिक्स होगी। अब चलते हैं हमारे पास इसके कुछ और, अब एक सेवेंथ पॉइंट था ये, this is the 7th point, the number of significant figure does not depend on the system of unit, if you take as 16 gram ले लें, अगर इसको हम किलोग्राम में कन्वर्ट करें, या विल टेक 16 सेंटीमीटर, 16 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 0.16 meter, इट विल इक्वल टू 0.00016 किलोमीटर। क्या इनके अंदर सिग्निफिकेंट फिगर्स का चेंज होगा, इसके अंदर कितनी है हमारे पास, 2। अब आपको बताया कितनी नॉन जीरो है हमारे पास, ये पॉइंट का तो कोई मतलब नहीं होता, इसके अंदर भी कितनी हमारे पास, 2। अब अगेन इट इज दी एग्जांपल नंबर 1, ये सेम ऐसे ही है, इसके अंदर सिग्निफिकेंट कितनी है, 1, 2, 3, इसके अंदर कितनी है, 1, 2, तो ये भी क्या रहेगा, सेम। इट मीन्स बाय चेंजिंग द सिस्टम ऑफ यूनिट, सेंटीमीटर से मीटर करने के बाद, मीटर से किलोमीटर करने के बाद, सिग्निफिकेंट फिगर्स पे कोई फर्क नहीं पड़ता, दिस इज द 7th रूल। सो वेरी इंपॉर्टेंट रूल्स, वेरी इंपॉर्टेंट ट्रिक्स, ये ट्रिक आपको लिख लेनी चाहिए, और आप उसके बाद सिग्निफिकेंट फिगर्स के सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो हमारा होगा राउंड ऑफ का, जिसके अंदर हम सिग्निफिकेंट फिगर्स के रूल्स का यूज करेंगे, तो स्टे ट्यून फॉर द राउंड ऑफ लेक्चर एंड सब्सक्राइब अवर चैनल। थैंक यू सो मच।